सक्सेसफुल बनने के लिए इंसान को रिस्क लेना ही पड़ता है, भले ही वो रिस्क 100 बार लेना पड़े या 1000 बार लेना पड़े। क्योंकि हार अगर आपकी 999 बार भी हो गई ना, लेकिन जीत अगर एक बार हुई ना, तो वो सब कवर अप हो जाएगा, क्योंकि उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है। अगर तुम सही से चलते तो कोई नहीं मिटा सकता, कोई गिरा नहीं सकता, क्योंकि भगवान वही देख रहे हैं। जिस काम में हो उसमें पूरे इन्वॉल्व होके करोगे तो उसका नतीजा बहुत अच्छा होगा और ऊपर वाला भी आपकी मदद करेगा।